Yes. Which topic we have covered in the last lecture? Last matlab not yesterday, before that. Yes, which topic we have covered? Yes, students. I am asking. Then, Yes. HTTP or yes, HTTP. Yes, client side statement or server side. Yes. Yes. Okay. State management we have started in the last lecture. What is state management that we have covered? Okay. HTTP is a stateless protocol. What is the meaning of stateless? Stateless means the request, the information about the page or information about the request is not stored. Okay, that is a stateless. Stateless is called. Okay. Then to overcome the limitation of HTTP request, that is, methods are developed. Okay, for managing these states, there are different methods to manage this state in the ASP.NET. Server side state management techniques and client side state management techniques. Okay, once again, I am reading again and again because you have to understand the concept. Okay, HTTP is a stateless protocol. Okay, statelessness is one of the main advantages of www. Okay, why? Because our information should not be stored, okay, in the web. Okay, if our information will be stored in the state, then there is a chances to hack our data. Okay, so HTTP is a stateless and it is an advantage of the www. Okay, actually aise hona chahiye, but in some cases, okay, in some cases, for some applications we require to store the page data. At that time, we have to use the state management techniques. Okay, so languages, different languages provides the state management techniques. For example, Java provides the state management techniques. ASP.NET provides the state management technique. If you want to store, okay, if you want to store these states, page or controls data, then you can use the state management techniques. It depends on you. Okay, if you want to store the data, if you want to store the page data or controls data, okay, then you can use this state management techniques. It is not compulsory. Okay, it is not compulsory to store the always to store the user's data. Okay, in statelessness condition, all information associated with the page and the controls on the page would be lost with each round trip. Okay, in a statelessness condition, all information associated with the page and controls. Okay. Page related information, controls, what is the controls, text box, label, button, all are the controls. The control information on the page would be lost with each round trip. Okay, what is the meaning of round trip? Round trip means a request from a user to web server and a response from a web server to user. This is called the round trip. Okay, and every time when the user requests to the web server and web server provide the response to the user, every time the page information or control information is lost. Okay, there is no standard way in which the server can determine whether a subsequent HTTP request is from the same user. Okay, to overcome this limitation of traditional web programming, ASP.NET includes several features that help you to preserve data on both a per page basis and application wide basis by state management techniques. We can store the page data or application data, both the data. Okay, page data also we can store and whole application data also we can store. So there are different state management techniques. Okay, these are the examples that it is an easy language. Okay, you can read whenever you require. Okay, I have already explained in the last lecture, so no need to explain again. Okay, so there are different state management techniques, two types, client side and server side. In the client side management techniques, the data will be stored at the client browser, and server side state management techniques, the data will be stored in the servers. Okay, but for every user scaling, okay, for every users, the data will be stored in the server's memory. The client-based state management technique, all are the client-based state management techniques, view state, hidden fields, cookies, query string, okay, all are the state management techniques. Okay, using these techniques, we can store the page data or controls data. Okay, in the last lecture, we have covered the view state. Okay, in the last lecture, we have covered the view state. Okay, we have learned with the practical also. All these
techniques are used to store the page data. Okay, हर एक ये जो techniques हैं, the use of every technique का एक ही है कि to store the page data. But some conditions, some benefits, advantages, disadvantages of there for every techniques. Okay, according to your requirement, you can choose the techniques. Okay, view state that we have covered in the last lecture. Okay, view state is the page level state management techniques. Okay, we have seen that the data controls the data. Okay, means the user, when user enter in the text box, any some text or input enters in the text box and you want to store that data, text box data, so you can store using the view state. But when we are storing the data of the controls using the view state, so data same page per return ho raha hai, kahan pe return ho raha hai, same page pe the data is written. Okay, then how to create the view state? Just write the view state. Okay, open the square bracket and give the any name to view state variable. Okay, jo bhi aapko name dena you can give, but in the double inverted quote. Okay, equals to control name, jo control ka data you want to store, write that control name. Okay, so in the last example we have taken the two text box, for one for name, one for password. When user enter in text box one name, then that data name will be stored in this variable, which variable? Name variable. And text box two ka jo data that will be stored in the password view state variable. Okay, you can call the variable also view state variable, you can call this too. Okay, then when we want to retrieve that data, okay, when you want to retrieve that data, which data? View state mein jo data store kiya usko retrieve karna hai, then how you can retrieve? Simple. Okay, view state name of the variable, view state ka name dot to string, jisme display karwana hai, write that control name. Okay, right side control name likhna hai. So text box one dot text, if you want to display the data in the label, so here you will write the label one, matlab jo bhi label ka name hai. Okay, labels name you will write. Okay, to jitna bhi data apne store karwaya you can display. Okay, to page control ka data jo data stored in the view state. Okay, so this example we have covered in the last lecture. Okay, when user will click on the submit button, so these two name or these two data, name and password, okay, is stored in the view state variables. And when user will click on the stored data, to jo humne isme dala tha name and password, wo kya ho raha hai? Display ho raha hai. Again same text box mein display ho raha hai. Humne yahan pe alag text box leke bhi display karwaya tha. Okay, if you have remembered. So what is the disadvantage? Kya hai ki secure nahi hai. Okay, encrypt nahi ho raha hai data. Okay, jo view state variable mein data store ho raha, that is not encrypt. And the third one kya hai ki wo same page mein we can display the stored data, we cannot display the stored data in the second page. Okay, mein second page mein wo data transfer nahi kar sakte. Okay, so that is a disadvantage of views. Okay, now next is cookies, cookies, cookies. Okay, what is cookies? The cookies is a small piece of text information which is stored on user hard drive using user browsers for identify the users. Okay, and sometimes when you are referring any websites, okay, so they ask to you, okay, you want to use cookies. Okay, aapko cookies ka data use karna hai, matlab jo data, some data jo hai jo aap frequently use karte ho, kya ho jata hai, store ho jata hai aapke system mein. Theek hai, to wo puchte hai ke are you accept the cookies. Dekhna, kabhi observe karna koi websites mein ya to koi your browser is asking to you, okay, if you want to use cookies. Okay, agar aap yes karte ho to wo data kya ho jata hai, store ho jata hai, and wo data mein se another आपको रिटर्न करता है. ठीक है, इफ यू आर यूजिंग द सेम वेबसाइट्स अगेन एंड अगेन. ओके, देन यूजर नेम एंड पासवर्ड. ओके, यूजर नेम एंड पासवर्ड, फॉर एग्जांपल इन योर सिस्टम, अगर आपने लॉग इन करके रखा है फर्स्ट टाइम, इफ यू आर सॉरी फर्स्ट टाइम यू आर लॉग इन टू एनी साइन, कोई भी उसमें लॉग इन करे, कोई भी वेबसाइट्स में या तो जीमेल में वगैरह, फर्स्ट टाइम तो दे आर आस्किंग टू यू ब्राउजर्स कि यू वांट टू स्टोर दिस डेटा. आपको ये डेटा स्टोर करना है, यूजर नेम एंड पासवर्ड आईडी स्टोर करना है. अगर आप यस करते हो तो नेक्स्ट क्या हो जाता है, नेक्स्ट टाइम जब आप उसको यूज करते हो तो ऑटोमेटिकली सेट हो जाता है. तो आप यस डायरेक्टली आपको यस करना है तो मतलब नो नीड टू एवरी टाइम नो नीड टू एंटर द यूजर नेम एंड पासवर्ड, दैट डेटा क्या हो जाता है, स्टोर हो जाता है. ओके, तो जो उसको क्या बोलते हैं, जो दैट टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन इज स्टोर्ड इन यूजिंग द कुकीज. ओके, होता है ना कभी कभी एवरी टाइम हमारे सिस्टम में या तो मोबाइल में यूजर नेम एंड पासवर्ड स्टोर हो जाता है फर्स्ट टाइम. बट जब फर्स्ट टाइम करते हो लॉग इन वगैरह, तो दे विल आस्क टू यू, पूछेंगे आपको पहले कि आपको डेटा, आपका यूजर नेम एंड पासवर्ड स्टोर करना है, ब्राउजर विल आस्क टू यू. अगर आप बोलोगे यस, तो वो ये सेव हो जाता है. एंड एवरी टाइम जब आप वो लॉग इन पेज ओपन करते हो तो ऑटोमेटिकली वहाँ पे लिख के आ जाता है यूजर नेम एंड पासवर्ड.
तो आपको जस्ट यस पे क्लिक करना है और वो ऑटोमेटिकली ओपन हो जाता है. यस और नो पता है ना स्टूडेंट्स, देखा ऐसे होता है ना. हाँ तो वो जो इन्फॉर्मेशन, यस वो जो इन्फॉर्मेशन आपको स्टोर करवाना है तो यू कैन स्टोर यूजिंग द कुकीज. तो वो क्या रहता है, कुकीज है ठीक है. तो वो कुकीज उन्होंने उनके जो बनाया अपना जो एप्लीकेशन है तो वेबसाइट, दे आर यूजिंग द कुकीज. वो जो इन्फॉर्मेशन स्टोर होता है ना वो कुकीज की वजह से स्टोर होता है. तो इफ यू वॉन्ट टू अप्लाई द कुकीज इन योर प्रोजेक्ट है तो आप अप्लाई कर सकते हो कुकीज. तो आप बता सकते हो एज एडवांटेज का हमने कुकीज भी यूज किया है हमारे प्रोजेक्ट में वगैरह. जब हम लोग साइन अप करते हैं, सॉरी लॉग इन करते हैं, एट द टाइम हमारा ब्राउजर जो है वो पूछता है कि यस यू वॉन्ट टू स्टोर वगैरह. तो यू कैन यूज दिस फीचर. ओके ऑल दिस थिंग्स वेरी इंटरेस्टिंग स्टूडेंट्स. ओके आपको वो याद रखना है, यू हैव टू रिमेंबर. एंड वाइल you do your projects practicals so you can insert all the small things. okay aap sab usme insert kar sakte, validation ho gaya, cookies wagera. okay so this makes your project very interesting. okay effective banayega, you will get the good marks if you are doing it yourself. okay khud se kare ho to, otherwise okay nahi hai. theek hai chalo. so it may contains username, id, password, any information. cookies does not use server memory. okay wo server ke memory mein store nahi hota. the cookies are stored in users system. okay cookies stored user computer ka, hamara computer or laptop whatever you are using usme store hota hai. kahan pe? c drive, document, settings, current login user and cookies is my, this is a path. okay you will you can check after the lecture. ओके आप चेक कर सकते हो कुकीज का एग्जांपल क्रिएट करके. नहीं यू कैन चेक कि आपका जो कुकीज है ना ये ड्राइव में स्टोर होता है. ओके सी ड्राइव में डॉक्यूमेंट एंड सेटिंग्स फोल्डर करके करंट लॉगिन यूजर कुकीज में आपका जो इन्फॉर्मेशन है कुकीज जो है वो वहाँ पे स्टोर होता है. यू कैन चेक टाइप्स ऑफ कुकीज, देयर आर टू टाइप्स ऑफ कुकीज, परसिस्टेंट कुकीज एंड नॉन परसिस्टेंट कुकीज. ओके तो दिस इज इम्पॉर्टेंट है कि कुकीज डज नॉट यूज सर्वर मेमोरी. वाई, इट इज अ क्लाइंट साइड तो ऑब्वियस वो कहाँ पे स्टोर होगा, क्लाइंट के मशीन में ही स्टोर होगा. तो दिस इज अ पाथ. ओके types of cookies, there are two types of cookies, the persistent cookies and non persistent cookies. okay persistent cookies means kya, these type of cookies are permanently stored on user hard drive. kahan pe store hota hai, user ke hard drive mein, hamare hard drive mein. to user hard drive permanently stored, persistent permanently stores hota hai. theek hai cookies which have an expiry date time are called persistent cookies. okay cookies which have an expiry date time are called the persistent cookies. This type of cookies stored user drive permanently till the date time we set. Okay, we can set the times for the cookies also when we are creating the cookies na, so we can set the time for that cookies. कि आपको कितने time के लिए आपके system में store करना है, 1 month, 2 months, या तो 1 hour, या तो minutes, seconds, जो भी whatever you want to give. So you can set the cookies for particular time के लिए भी store कर सकते हो. ठीक है, जब तक आप जो date set किया होगा तब तक cookie permanently आपके system में store होगा. ठीक है, how to create the cookies? तो कुकीज क्रिएट करने के लिए व्हाट इज द सिंटैक्स, दिस इज द सिंटैक्स. हां यस बोलो. परसिस्टेंट कुकी वापस आगे रिपीट कर दीजिए. परसिस्टेंट एक्सप्लेन करूं क्या? ओके यस यस. कुकीज जो है टू टाइप्स का कुकीज है, परसिस्टेंस एंड नॉन परसिस्टेंस. मैंने क्या बोला, कुकीज कुकीज आर यूज टू स्टोर दिस स्मॉल पीस ऑफ इंफॉर्मेशन. ओके इन्फॉर्मेशन यूजर नेम एंड पासवर्ड स्टोर करने के लिए, तो स्मॉल टेक्स्ट ऑफ इन्फॉर्मेशन इफ यू वॉन्ट टू स्टोर ओके एट द यूजर साइड तो यू कैन यूज द कुकीज. ओके तो देर आर टू टाइप्स ऑफ कुकीज है, एक तो परसिस्टेंस कुकीज यू कैन क्रिएट एंड द सेकेंड इज नॉन परसिस्टेंस कुकीज. इफ यू आर क्रिएटिंग द परसिस्टेंट कुकीज, अगर आप लोग परसिस्टेंट कुकीज क्रिएट करे हो तो आप जो डेटा स्टोर करवा रहे हो यूजर नेम एंड पासवर्ड वगैरह, ठीक है, तो वो परमानेंटली स्टोर हो जाएगा आपके हार्ड ड्राइव में, आपके मतलब यूजर के हार्ड ड्राइव में. दैट कुकीज जो है वो परमानेंटली क्या हो जाएगा, स्टोर हो जाएगा. दैट इज अ परसिस्टेंस. ओके परमानेंटली स्टोर होगा. अदरवाइज अदरवाइज इफ यू वांट टू स्टोर द कुकीज फॉर पर्टिकुलर टाइम के लिए आपको स्टोर करवाना है कि 1 day, 2 day, 1 month, 1 year, या तो अगर टाइम नहीं सेट किया है तो वो परमानेंटली आपके सिस्टम में स्टोर हो जाएगा. If you want to store for particular time, तो particular time के लिए भी you can set expiry, you can set, okay? Expiry you can set. How to set? I will tell you later, okay? So persistent मतलब क्या? Permanently stored on user's hard drive, okay? What is the meaning of persistence? Permanently stored on user's hard drive. Clear? Shahzad, जो हम लोग data store करेंगे वो permanently store करना है, okay? How to create cookies? How to create cookies? कैसे cookies create करना है? तो you have to write response.cookies. जैसे हमने view state create किया, ठीक है? तो view state create करने के लिए we have written the view state
स्क्वायर ब्रैकेट ओपन किया, इन्वर्टेड कॉट में वेरिएबल दे दिया ओके, और इक्वल्स टू करके जो भी टेक्स्ट बॉक्स का डेटा कंट्रोल का डेटा है, तो व्हाट एवर डेटा आपको स्ट्रिंग वगैरह स्टोर करना है तो यू कैन सेट ओके. तो सेम वैसे ही यू कैन क्रिएट दी कुकीज. तो कुकीज क्रिएट करने के लिए यू हैव टू राइट रिस्पॉन्स. आपको क्या लिखना है, रिस्पॉन्स डॉट कुकीज, नॉट ओनली कुकीज, रिस्पॉन्स डॉट कुकीज लिखना है ओके. रिस्पॉन्स डॉट कुकीज, ओपन दी ब्रैकेट, ओपन दी ब्रैकेट एंड गिव वॉट एवर नेम यू वॉन्ट टू टू कुकीज. जैसे हमने स्टेट के वेरिएबल को दिया वैसे कुकीज के वेरिएबल को यू कैन गिव एनी नेम ओके. एंड डॉट करके यू हैव टू राइट वैल्यू, क्या लिखना है वैल्यू. तो दिस सिंटेक्स यू हैव टू रिमेंबर ओके. आई कैन आस्क इन द एमसीक्यू में व्हिच इज द करेक्ट सिंटेक्स फॉर क्रिएटिंग द कुकीज फ्रॉम द फॉलोइंग ऑप्शंस में से. ठीक है, तो रिस्पॉन्स डॉट कुकीज नेम डॉट वैल्यू इक्वल्स टू, यहाँ पे उन्होंने क्या स्ट्रिंग स्टोर कुकीज में क्या स्टोर करवाया, मेरा एकेडमी ओके. तो अगर इफ यू वॉन्ट टू स्टोर टेक्स्ट बॉक्स का डेटा स्टोर करवाना है तो यू विल राइट हियर टेक्स्ट बॉक्स 1 2 जो भी टेक्स्ट बॉक्स है आपका डॉट टेक्स्ट करके, इन्होंने डायरेक्टली यहाँ पे स्ट्रिंग स्टोर करवाया. यू कैन ही ऑल्सो राइट द टेक्स्ट बॉक्स का नेम, कंट्रोल का नेम यू कैन राइट ओके. इफ यू वॉन्ट टू स्टोर कंट्रोल डेटा स्टोर करवाना है तो यहाँ पे आप कंट्रोल का डेटा सॉरी कंट्रोल नेम यू कैन राइट हियर. क्लियर, हियर इन्होंने क्या लिखा है, मीरा एकेडमी ओके. If you want to store control data, कोई control का data text box का है तो कोई भी control का data आपको store करवाना है तो here you can write the control name. Okay, textbox1.txt, textbox2.txt या तो checkbox का value, जो भी controls का value आपको store करवाना है in the cookies में तो you can write the name of control here. Okay, yes, this is the syntax for creating the cookies. Okay, if you want to store the cookies for particular time के लिए, 10 minutes के लिए store करना है या तो 1 hour के लिए store करना है, जैसे भी आपको store करना है तो you can set the expiry. Okay, उसका expiry कब तक उसको store करना है तो आप set कर सकते हो. It is a optional. ठीक है, ये optional है. ये क्या है, optional है. Okay, ये optional है, ऐसा compulsory नहीं है कि इसको लिखना ही है expiry. अगर आपको particular time के लिए store करवाना है तो यू कैन राइट रिस्पॉन्स डॉट कुकीज, क्या लिखना है, रिस्पॉन्स डॉट कुकीज, कुकीज का नेम जो हमने ऊपर दिया नेम ओके, कौन सा नेम सॉरी जिस ये जो वैल्यू दिया वो वैल्यू मेरा एकेडमी डॉट एक्सपायर, तभी एक्सपायर होना चाहिए. डॉट एक्सपायर इक्वल्स टू डेट टाइम टू नाउ टू एड मिनट्स, मतलब जब जो टाइम पे वो स्टोर हुआ है वो टाइम के 10 मिनट्स बाद ओके, 10 मिनट्स बाद डेट टाइम टू नाउ ओके. अभी जो डेट टाइम है ओके, उसमें ऐड मिनट्स, कितना मिनट्स ऐड करके, 10 मिनट्स ऐड करके, मतलब आफ्टर द 10 मिनट्स जब कुकीज क्रिएट करेंगे हम लोग, जब कुकीज में डेटा स्टोर हो रहा है ओके, वो टाइम से लेके 10 मिनट्स तक ओके डेटा क्या होना चाहिए, कुकीज का डेटा स्टोर होना चाहिए. तो ये हमने क्या किया, उसका पर्टिकुलर टाइम पे कब तक उसको स्टोर करके रखना है हमारे सिस्टम में ओके. तो हमने यहाँ पे एक्सपायर उसका सेट कर दिया कुकीज का ओके. रिस्पॉन्स डॉट कुकीज जो वैल्यू जो है, इफ यू आर रिटन हियर टेक्स्ट बॉक्स का नेम लिखोगे तो आपको यहाँ पर टेक्स्ट बॉक्स का नेम लिखना है ओके. स्ट्रिंग लिखा है डायरेक्टली तो स्ट्रिंग लिखोगे ओके. वी कैन आल्सो क्रिएट द सेम कुकीज एज लाइक बिलो, दिस इज आल्सो सिंटैक्स फॉर क्रिएटिंग द कुकीज ओके. तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है ठीक है. दिस इज आल्सो अनदर वे यू कैन क्रिएट द कुकीज, ऐसे भी कुकीज क्रिएट कर सकते हो, अदरवाइज दिस इज अ सिंपल वे, ये सिंपल है ठीक है. तो यू कैन यूज दिस ओनली, आप यही याद रखो, दो बार याद रखने जाओगे ना तो वो कंफ्यूज हो जाएगा. तो ये मत देखो, जस्ट यही याद रखो, हाउ टू क्रिएट कुकीज, रिस्पॉन्स डॉट कुकीज नेम दे दो, डॉट वैल्यू करके जो भी वैल्यू आपको देना है. तो ये कुकीज क्रिएट हो गया ओके. दिस इज अनदर वे टू क्रिएट द कुकीज ओके. ये मैंने फॉर इन्फॉर्मेशन के लिए यहाँ पे ऐड किया है. अगर आप इन फ्यूचर अगर आपको देखना है यस ये और कौन सा वे, तो यू कैन यूज दिस ठीक है. तो सेम है जो हमने ऊपर किया वही है, बट इन्होंने यहाँ पे क्या किया, HTTP cookies string name equals to new HTTP cookies object क्रिएट किया ठीक है. ऑब्जेक्ट क्रिएट किया और कुकीज क्रिएट करवा रहे हैं, बाकी तो वही है वैल्यू वही एक्सपायरी वही है. तो इससे इजी ये वाला है ठीक है. तो दिस इज इजी वे, तो यही याद रखो. सी इन अबो कोड वी यूज द रिस्पॉन्स डॉट कुकीज ऑब्जेक्ट फॉर क्रिएट कुकीज ओके. इन अबो एग्जाम्पल वी हैव सेट 10 मिनट्स टाइम फॉर एक्सपायर कुकीज, वी कैन रिटर्न कुकीज वैल्यू अप टू 10 टाइम्स एंड आफ्टर 10 मिनट्स द कुकीज ऑटोमेटिकली एक्सपायर ओके. 10 मिनट्स के लिए हम वो कुकीज यूज कर सकते हैं, व्हाई, बिकॉज़ हम 10 मिनट्स के लिए कुकी क्या किया है, सेट किया हुआ ओके. तो रिमेंबर दिस ओके, ये वाला ये मत करो, ये कंफ्यूजन हो जाएगा. जस्ट फॉर इंफॉर्मेशन के लिए कैसे भी हम क्रिएट कर सकते हैं ओके.
known persistent cookies, how to create persistent cookies, ऐसे cookies create करते हैं. Okay, this is a persistence cookies. Known persistence मतलब क्या? This type of cookies are not permanently stored on the user's hard drive. It stores the information of the user accessing the same browser. When user close the browser, the cookies will be automatically deleted. Clear? Known persistent मतलब क्या? Permanently जो user का data, पेज का जो data है, control का data है, that is not stored permanently. Permanently store नहीं होगा. Only जब तक browser हमारा open है, वो browser open है तब तक ही वो access करेगा. जब हमने browser close कर दिया, तो जो information cookies में हमने store किया था, वो भी क्या हो जाएगा? Close हो जाएगा. Okay? तो syntax उसका भी same है. Okay? चलो, एक example हम लोग देखते हैं. Okay, so this is one example for create cookies के लिए. तो यानी ने क्या किया है? Two text box they are taken. Okay, design किया है web page. How to create the cookies? ठीक है, cookies create कैसे करते हैं वो मैं आपको दिखा रही हूँ. ठीक है, from the programmer side से हम लोग cookies कैसे create कर सकते हैं वो मैं आपको दिखा रही हूँ. Confused नहीं होना है. Okay, तो उन्होंने page design किया है. ठीक है, उन्होंने दो text box लिया है. जब when user will these two are the buttons. ये क्या है? Buttons है. When user click, okay. जब यूजर क्लिक करेगा क्रिएट कुकी पे, तो ये टेक्स्ट बॉक्स में जो वैल्यू डाला होगा ना, दैट कुकीज विल बी, दैट इंफॉर्मेशन विल बी स्टोर्ड इन द कुकीज में स्टोर हो जाएगा. एंड जब ये बटन पे क्लिक करेगा तो वो स्टोर जो डेटा है वो क्या हो जाएगा? यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा. ओके, वैसे उन्होंने कोडिंग कैसे किया है? क्रिएट कुकी के बटन में कोडिंग किया, आफ्टर क्लिकिंग दिस बटन ऑन दिस बटन, यहाँ पे जो टेक्स्ट बॉक्स में जो वैल्यू यूजर विल एंटर करेगा ना, वो कहाँ स्टोर हो जाना चाहिए? ओके, कुकीज वेरिएबल में स्टोर हो जाना चाहिए. तो बटन के दिस बटन क्लिक इवेंट में उन्होंने क्या कोडिंग किया है? रिस्पॉन्स डॉट कुकीज, दिस इज द नेम ऑफ द कुकीज, डॉट वैल्यू इक्वल्स टू टेक्स्ट बॉक्स का नेम. उन्होंने टेक्स्ट बॉक्स का नेम चेंज किया, txt क्रिएट कुकी डॉट टेक्स्ट. तो आपका टेक्स्ट बॉक्स का जो नेम होगा दैट यू हैव टू राइट हियर. ओके, एक्सपायरी सेट किया है उन्होंने. ठीक है, एक्सपायरी जो कुकीज है उसका एक्सपायरी भी सेट किया है. डेट टाइम डॉट नाउ डॉट एड मिनट्स, वन मिनट के बाद क्या हो जाएगा? ये कुकीज एक्सपायर हो जाएगा. एंड लेबल में डिस्प्ले होगा कुकीज क्रिएटेड. ओके, लेबल में क्या होगा? कुकीज जो है वो क्रिएट हो गया था, मैसेज विल बी डिस्प्ले. हियर वी क्रिएट द कुकीज विद द नेम पैरामीटर एंड असाइन द टेक्स्ट बॉक्स वैल्यू टू द नेम कुकीज एंड आल्सो सेट द एक्सपायर टाइम 1 मिनट. द कुकीज डिस्ट्रॉय आफ्टर द 1 मिनट. ओके, यू कैन सेट द टाइम, दिस इज नॉट कंपलसरी. ठीक है, ये कंपलसरी नहीं है. अगर आपको नहीं सेट करना है तो परमानेंटली स्टोर हो जाएगा. ओके ओके, देन हाउ टू रिट्रीव द कुकीज, जो हमने स्टोर किया उसको डिस्प्ले करवाना है तो कैसे डिस्प्ले करवाना है? ओके, हाउ टू रिट्राइव द कुकीज, तो कैसे रिट्राइव करवाओगे? तो रिट्राइव करने के लिए यू हैव टू राइट रिक्वेस्ट कुकीज. स्टोर करवाने के लिए आपको रिस्पॉन्स डॉट कुकीज लिखना है. क्या लिखना है? रिस्पॉन्स डॉट कुकीज. एंड रिटर्न करवाने के लिए आपको रिक्वेस्ट करना है. क्या करना है? रिक्वेस्ट करना है. तो इफ रिक्वेस्ट डॉट कुकीज जो हमने क्रिएट किया वो नल नहीं है, इफ नल नहीं है, सॉरी इफ नल है, अगर नल है तो मैसेज डिस्प्ले करवाओ नो कुकीज फाइंड. अदरवाइज जो कुकीज में कुछ वेरिएबल है, सॉरी कुछ वैल्यू स्टोर किया है, तो उसको टेक्स्ट बॉक्स में डिस्प्ले करवाओ. तो हाउ टू डिस्प्ले, जस्ट राइट द टेक्स्ट बॉक्स नेम जिसमें डिस्प्ले करवाना, इक्वल्स टू रिक्वेस्ट डॉट कुकीज का नेम डॉट वैल्यू. ओके, ऑन रिटर्न द कुकीज बटन चेक्स इफ कुकीज वैल्यू नॉट नल, देन डिस्प्ले द कुकीज वैल्यू रिजल्ट, बट After 1 minute the cookies expire. After 1 minute cookies value will be null and result will be no cookies found. Okay, तो ये हम practical करते हैं, then we get the clear idea. Okay, तो हम लोग इसको पहले practical करते हैं. Okay, let's do the practical. This is the web form, but this is for view state के लिए ना, हम लोग new web form ले लेते हैं. चलो, this is for view state जो हमने last lecture में create किया था ना.
यस, हियर यू कैन सी दी कोडिंग, आप देख सकते हैं रूस्टर का कोडिंग हमने किया था कल. ओके, याद रखना है, यू हैव टू रिमेम्बर. यस, चलो सॉल्यूशन एक्सप्लोरर. ओके, राइट क्लिक, एड एड. यस, असाइनमेंट कंप्लीट हो गया, असाइनमेंट कंप्लीट हो गया सबका. यूनिट वन, यूनिट टू. टुडे आई विल पोस्ट द डेट. ओके, इन द गूगल क्लासरूम यू हैव टू अटैच योर असाइनमेंट इन दैट लिंक. ठीक है, मैं दे दूंगी आपको. एड वेब फॉर्म इज. ओके, यहाँ पे वेब फॉर्म दिया है तो आप यहाँ से वेब फॉर्म एड कर सकते हैं. अगर यहाँ पे वेब फॉर्म नहीं दिया है तो न्यू आइटम जाके यू कैन एड द वेब फॉर्म. ओके, ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं कुकीज एग्जाम्पल. ठीक है, तो हमको कंफ्यूजन नहीं रहेगा. कुकीज एग्जाम्पल. ओके, देन क्लिक ऑन द ओके बटन. Now here we want to design. Okay, we want to design for cookies के लिए design करना है तो whatever you want to design you can design. यहाँ पे थोड़ा heading दे दे रही हूँ मैं page को कि cookies example करके. Okay. Cookies example. EXAMPLE इस एग्जांपल. ठीक है, एंटर कर दिया. ओके, तो यहाँ पे मैं लिख रही हूँ एंटर नेम या तो व्हाट एवर यू वांट टू. ठीक है, ऐसा नहीं कि हर एक मैम नेम नेम पासवर्ड करवा रही तो हमको वही करना है, ऐसा कुछ नहीं है. आपको जो भी इंफॉर्मेशन स्टोर करवाना है, ठीक है, यू कैन स्टोर. इफ दिस इज जस्ट फॉर एग्जाम्पल, मैं आपको एग्जाम्पल दे रही हूँ. ओके, बियॉन्ड दैट एग्जाम्पल यू हैव टू थिंक एंड यू हैव टू परफॉर्म बाई योर सेल्फ. ओके, एडवांस आपको करना है, प्रैक्टिस यू हैव टू डू. मैं जस्ट आपको बेसिक कंसेप्ट बता रही हूँ. एंटर नेम. ओके, नेम एंटर करेंगे देन हम लोग बटन ले लेते हैं. ओके, बटन का टेक्स्ट इवेंट में ओके, जनरली हम लोग ऐसे नहीं, हम लोग क्या देखते हैं वो कैसे मैसेज प्रिंट करवा रहे हैं. यू वॉन्ट टू क्रिएट कुकीज. ठीक है, वैसे बटन पे, वैसे पहले वो मैसेज डिस्प्ले करवाते हैं वेबसाइट्स वाले. इफ यू वांट टू क्रिएट द कुकीज एक्सेप्ट और नो, यस और नो, ऐसे दो बटन होता है. ठीक है, तो आप ऐसे भी लिख सकते हो. ठीक है, जैसे आपको डिजाइन करना है यू कैन डिजाइन, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है. ठीक है, ये तो जस्ट हम लोग एग्जाम्पल करें, तो स्मॉल स्मॉल मैं यहाँ पे लिख रही हूँ. ओके, अगर आपको ऐसे अच्छे से करना है डिजाइन तो यू कैन डिजाइन. ओके, क्रिएट आप ऐसे सामने पहले लेबल में टेक्स्ट मैसेज डिस्प्ले करवा सकते हो. यू वांट टू क्रिएट कुकीज एंड देन बटन आप शो करवा सकते हो, यस एंड नो ऐसे. ठीक है, तो वैसे भी आप करवा सकते हो. तो अकॉर्डिंग टू योर रिक्वायरमेंट यू कैन राइट एंड डिजाइन. ओके, अकॉर्डिंग टू योर रिक्वायरमेंट यू कैन डिजाइन एंड यू कैन डू द कोडिंग. बट कंसेप्ट तो ऐसा ही है कि क्रिएट करना है कुकीज, क्रिएट करना, उसको रिटर्न करना. सिंटेक्स जो मैंने बताया वो आपको याद रखना है. रिटर्न कुकीज. ओके, रिटर्न कुकीज, कुकीज रिटर्न करवा दिया तो कहाँ पे रिटर्न करवाना है थोड़ा हम लोग अलग डिजाइन करें. ठीक है, इन दिस टेक्स्ट बॉक्स विच कोई भी टेक्स्ट बॉक्स ले लो. ओके, हम लोग हमारे हिसाब से डिजाइन कर सकते हैं. एंड देन मैसेज डिस्प्ले करवा दो. क्रिएट कुकीज के लिए मैसेज डिस्प्ले करवाना है ना, तो डिस्प्लेइंग मैसेज वी कैन टेक द लेबल. ओके, यस, तो हमने क्या एक पेज डिजाइन किया है. ओके, वी हैव डिजाइन वन पेज. उसको डिजाइन कर दिया. कुकीज एग्जाम्पल, एंटर नेम. ओके, व्हेन यूजर एंटर द नेम इन दिस टेक्स्ट बॉक्स एंड क्रिएट कुकीज. ठीक है, कुकीज क्रिएट करता है. जैसे आप लोग यूजर नेम एंड पासवर्ड के लिए जो
साइन अप पेज ओपन होता है, जब यूजर नेम एंटर करते हो, पासवर्ड एंटर करते हो, बटन पे क्लिक करते हो, देन वो आपको बोलता है ना कि यू वॉन्ट टू क्रिएट, सॉरी यू वॉन्ट टू स्टोर योर यूजर नेम एंड पासवर्ड. तो इसलिए हमने यहाँ पे क्या लिया, बटन. जब यूजर बटन पे क्लिक करेगा तो उसको मैसेज आएगा यू वॉन्ट टू स्टोर, ठीक है, आपको स्टोर करना है, यस, तो आप उसमें कोडिंग करो, अगर नो है तो नहीं स्टोर करना, ठीक है. तो वो कोडिंग ऐसे किया जाता है, ठीक है, दे आर डूइंग द कोडिंग लाइक दिस. यहाँ पे हमने क्रिएट कुकीज डायरेक्टली बटन लिया, वो लोग क्या करते हैं, एंटर योर नेम, एंटर योर पासवर्ड, ठीक है, हमने एंटर किया, लॉगिन पे क्लिक किया बटन पे, आफ्टर क्लिकिंग ऑन लॉगिन बटन, देन वो पहले पूछते हैं आपको क्या करना है, कुकीज स्टोर करवाना है कि नहीं करवाना है. तो एट दैट टाइम जब हम लोग यस करते हैं, तो व्हेन वी आर क्लिकिंग ऑन द यस बटन, तब वो क्या करता है, क्रिएट कुकीज होता है, ठीक है. जैसे जैसे प्रैक्टिस करोगे वैसे वैसे आपको समझ में आएगा. ओके, यस. नाउ व्हेन यूजर क्लिक ऑन दिस बटन, विच बटन, क्रिएट कुकीज बटन पे जब वो क्लिक करेगा तो हमको क्या करना है, वी हैव टू क्रिएट द कुकीज. हाउ टू क्रिएट कुकीज, व्हाट इज द सिंटैक्स स्टूडेंट्स, क्या सिंटैक्स था, रिक्वेस्ट की रिस्पांस, क्या लिखना है कुकीज क्रिएट करने के लिए, रिस्पांस. यस, यस, वेरी गुड, रिस्पांस. ओके, आ गया, ऑटोमेटिकली आना चाहिए, देखो, रिस्पांस डॉट कुकीज, ओके, रिस्पांस डॉट कुकीज, सॉरी, ओके, गिव द नेम, जो भी आपको देना है कुकीज का वेरिएबल नेम, ओके, इक्वल्स डॉट, यस, डॉट वैल्यू, ओके, सिंटैक्स वी हैव टू रिमेंबर स्टूडेंट्स, सिंटैक्स याद रखना है, वैल्यू इक्वल्स टू जो टेक्स्ट बॉक्स वन में यूजर डालेगा वो स्टोर होना चाहिए ना. सो हियर आई एम राइटिंग द टेक्स्ट बॉक्स नेम, फर्स्ट टेक्स्ट बॉक्स वन है उसका आईडी, ठीक है, टेक्स्ट बॉक्स वन डॉट टेक्स्ट. ओके, कुकीज क्रिएट हो गया व्हेन यूजर क्लिक ऑन दिस बटन, तो कुकीज क्रिएट हो गया. पहले हम लोग कुकीज सिंपल क्रिएट करते थे, उसका हम लोग वी विल सेट द एक्सपायरी डेट, ठीक है, हम लोग उसका एक्सपायरी डेट उसके बाद हम लोग सेट करेंगे. एंड कुकीज क्रिएट करने के बाद लेबल वन मैं मैसेज प्रिंट करवा दो, लेबल वन डॉट टेक्स्ट इक्वल्स टू मैसेज प्रिंट करवा दो कुकीज क्रिएटेड, ठीक है, कुकीज क्रिएटेड. कुकीज क्रिएटेड, ओके, चलो ये तो कुकीज क्रिएट हो गया. एंड उसके बाद टेक्स्ट बॉक्स जो है उसको ब्लैंक करवा देते हैं, ठीक है, टेक्स्ट बॉक्स वन जो है दैट we are going to blank. So how to blank, कैसे उसको blank करवाना है, ऐसे, ठीक है, just text box का name लिखना है, blank inverted quote कर दो, open and close and enter करो. ये क्या हो गया, cookies create हो गया. Okay, cookies create किया हमने. Now when user click on return cookies, ठीक है, इस पे जब user click करेगा तो हमको उसको क्या करना है, display करवाना है, display करवाना है. तो you चेक फॉर कंडीशन भी चेक करवा सकते हो, इफ अगर कुकीज नहीं है. व्हाई, यस स्टूडेंट रीजॉइन, ओके, प्लीज रीजॉइन, हाउ मेनी स्टूडेंट्स आर दैट, टाइम, प्लीज रीजॉइन, ओके स्टूडेंट्स, अदरवाइज नहीं समझ में आएगा रीजॉइन नहीं किया तो. वी विल कंप्लीट दिस कोडिंग, ओके, तो प्लीज रीजॉइन. ओके, इफ हम लोग क्या करवा रहे हैं, कुकीज चेक करवा रहे हैं, इफ अगर कुकीज है. व्हाई हम लोग ऐसे क्यों करवा रहे हैं, बिकॉज परसिस्टेंट कुकीज है, वी कैन सेट द टाइम, अगर कुकीज अवेलेबल है तो डिस्प्ले करवाओ, अगर नहीं है तो आप लोग मैसेज डिस्प्ले करवा सकते हो कि कुकीज आर नॉट फाउंड, ओके, कुकीज फाउंड नहीं है, ऐसा आप मैसेज प्रिंट करवा सकते हो. इसीलिए हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, इफ कंडीशन वी आर राइटिंग, ओके, इफ रिक्वेस्ट इफ रिक्वेस्ट